हेलो दोस्तों, नमस्कार। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं ये USB MP3 मॉड्यूल है, इसको ऑडियो MP3 मॉड्यूल भी बोलते हैं। तो दोस्तों, इसको आज मैं रिपेयरिंग करके दिखाऊंगा। इसमें दोस्तों एक ब्लूटूथ पैनल डेड है और दो में साउंड नहीं आ रहा है। तो दोस्तों, इसको आज मैं आपको प्रॉपर तरीके से इसको सही करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों, अगर आप लोग इसको परचेज करना चाहते हैं, लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से जाके आप परचेज कर सकते हैं। तो दोस्तों, आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करना और सब्सक्राइब करना और कमेंट करना। तो दोस्तों, अब इसको हम चलते हैं, रिपेयरिंग करते हैं और रिपेयरिंग करके आप लोग को प्रॉपर तरीके से दिखाएंगे। दोस्तों, हमने एक सेट से 5 वोल्ट का कनेक्शन निकाल रखा है, ऑडियो RL लेफ्ट राइट का कनेक्शन भी निकाल रखा है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। जो कि हमारा ये 5 वोल्ट का कनेक्शन है और ऑडियो RL लेफ्ट राइट का कनेक्शन है। तो दोस्तों, अब हम इसको आप लोग को जो है सही करके दिखाता हूँ। तो दोस्तों, हम सेट को ऑन कर दिया हूँ। तो दोस्तों, और थोड़ा सा जो है, और इसमें देखिए मैं दोस्तों 5 वोल्ट लगाता हूँ। ये 5 वोल्ट का वायर है, जो कि ये 5 वोल्ट है। तो देखिए दोस्तों, ये हमारा ब्लूटूथ पैनल ऑन है। और दोस्तों, इसको हम इसमें ऑडियो RL लेफ्ट राइट का कनेक्शन देते हैं। देखिए दोस्तों, इसमें ये ऑन नहीं है, मतलब इसका ऑडियो नहीं आ रहा है। ऑडियो दोस्तों कार्ड में प्रॉपर आ रहा है, जैसे कि मैं आप लोग को नया कार्ड लगा कर दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, ये नया कार्ड है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। इसको अभी हम इसमें लगा कर दिखाएंगे आप लोगों को। हमारा जो है सेट ऑन है और मतलब कि हमारा सब कुछ ओके है। देखिए दोस्तों, साउंड आ रहा है इसको प्रॉपर। और दोस्तों, अब हम इसको इस तरफ रख देते हैं, जो कि आप लोग देख सकते हैं। और हम इसको लगाते हैं तो इसमें नहीं आता है। देखिए दोस्तों, इसमें नहीं आता है। अब इसमें आवाज़ हमारी फुल है। और इसमें क्या दिक्कत है, जो कि आप लोग को हम दिखाने की कोशिश करते हैं। देखिए दोस्तों, हम इसको देखिए, ये जो है हमारा ऑडियो है, जो कि अभी इस तरीके से हमें पता करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे ऑडियो आ रहा है, यहाँ पे भी ऑडियो आ रहा है, इन दोनों चैनल का ऑडियो आ रहा है। बट दोस्तों, इसके आगे IC में नहीं जा रहा है। तो दोस्तों, हमें क्या करना होगा और कैसे ये पता चलेगा इसमें हमारे कार्ड में दिक्कत है। तो दोस्तों, ये देखिए, यहाँ पे एक जो है PF लगता है। देखिए दोस्तों, एक यहाँ PF लगता है और दोस्तों एक यहाँ PF लगता है। ये दोनों PF यहाँ से निकल गया है। कई दफ़ा ऐसा होता है दोस्तों, नए कार्ड आते हैं तो उसमें PF जो लगे ही नहीं होते हैं। तो दोस्तों, इस तरीके से ये कार्ड हमारा जो है दिक्कत, इसमें जो है दिक्कत है। अब हम दूसरा देखते हैं दोस्तों, ये वाला। इसको देखिए दोस्तों, इसको भी हम लगाते हैं। और दोस्तों, इसमें भी वही प्रॉब्लम है, जो इसमें प्रॉब्लम है वही प्रॉब्लम इसमें भी है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। इसमें भी हम पावर दे दिया हूँ 5 वोल्ट का और ऑडियो का RL लेफ्ट राइट कनेक्शन लगा दिया हूँ। अब दोस्तों, इसको हम शॉर्ट करेंगे इस तरीके से। देखिए दोस्तों, देखिए इधर आ रहा है और इस तरफ जो है दोस्तों, इस तरफ थोड़ा इधर से दिक्कत है हमको लग रहा है। बाकी यहाँ पे ऑडियो आ रहा है, अब यहाँ पे आ रहा है। और ये देखिए दोस्तों, मतलब एक चैनल पे यहाँ पे आ रहा है, यहाँ पे इसमें यहाँ से नहीं आ रहा है। तो दोस्तों, अभी मैं आप लोगों को इसको सही करके प्रॉपर तरीके से दिखाऊंगा। और इस तरीके से इसमें ये प्रॉब्लम दोनों में ऑडियो की प्रॉब्लम है। और दोस्तों, ये हम दिखाते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है, क्योंकि दोस्तों वीडियो पर बने रहना, आप लोगों को सीखने का मिलेगा प्रॉपर तरीके से। देखिए दोस्तों, ये हमारा ब्लूटूथ पैनल जो है ये डेड है। और इसमें दोस्तों, इसमें हम देखते हैं इसमें 5 वोल्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा है, क्योंकि दोस्तों हमें ये पता चलेगा तभी जो है हम प्रॉपर तरीके से सही कर पाएंगे। अब देखिए दोस्तों, मल्टीमीटर को 20 वोल्ट पे सेट कर लेते हैं, 20 वोल्ट DC पर। और दोस्तों, इसको हमें ये हमारा जो है ग्राउंड है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। और दोस्तों, ये हमारा 5 वोल्ट है। देखिए दोस्तों, 5 वोल्ट प्रॉपर आ रहा है। और दोस्तों, इस तरीके से हमें जो है इस पे देखना है। यहाँ पे वो लगा है, क्या नाम है, सेंसर पे IR सेंसर, यहाँ पर भी 2 वोल्ट आ रहा है। और यहाँ पर देखना है, देखिए दोस्तों, यहाँ पे 2 वोल्ट आ रहा है। और दोस्तों, जब तक यहाँ पे 5 वोल्ट IC में नहीं जाएगा, तब तक जो है ये
नहीं पता चलेगा कि आईसी ऑन नहीं हो रही है। तो दोस्तों इसको क्या करना है हमको यहाँ से लेके ये देखिए दोस्तों FM mode। हमारा ब्लूटूथ पैनल ऑन हो गया। अब यहाँ से और यहाँ से एक वायर लगा सकते हैं, या फिर आप इसको इस रेजिस्टेंस को चेंज कर सकते हैं। देखिए दोस्तों ये रेजिस्टेंस जो लगा है, ये देख सकते हैं दोस्तों, ये रेजिस्टेंस चेंज करना है। तो दोस्तों ये रेजिस्टेंस हम चेंज करके आप लोगों को दिखाते हैं ये ऑन होता है कि नहीं, क्योंकि हम इसमें दूसरे कार्ड से रेजिस्टेंस लगाते हैं। और रेजिस्टेंस आप लोग देख सकते हैं दोस्तों, ये रेजिस्टेंस इसमें लगी है बट ये काम नहीं कर रही है। तो दोस्तों क्या करेंगे, इसको इस तरीके से रेजिस्टेंस को निकाल लेंगे। देखिए दोस्तों इस तरीके से हम रेजिस्टेंस को ओपन कर लेते हैं इस तरीके से, और यहाँ पर आप लोग कोई दूसरे कार्ड से निकाल कर लगा देना दोस्तों। अब दोस्तों मुझे क्या करना है, हमारे पास दूसरा कार्ड पड़ा हुआ है, इससे हम निकाल कर लगा देंगे। देखिए दोस्तों इस तरीके से आसानी से इसको ओपन करेंगे और इस तरफ से देखिए दोस्तों ओपन हो गया। और हम इसको आसानी से इसको इस तरह का आसानी से लगा देना है। और दोस्तों थोड़ा सा हम जूम करके आप लोग को दिखाने की कोशिश करते हैं। देखिए दोस्तों कैमरा हमारा थोड़ा सा जो है क्लीन कर दे दोस्तों। देखिए दोस्तों अब हमारा ये लग गया है, और अब हम इसमें RL लेफ्ट राइट के कनेक्शन लगाते हैं और हम 5 वोल्ट लगाते हैं। देखिए दोस्तों FM mode। हमारा और ब्लूटूथ पैनल ऑन हो गया। इसमें हम USB लगा के आप लोग को दिखा देते हैं। और दोस्तों इसमें हम गाना चेंज कर देते हैं, थोड़ा सा दोस्तों हिंदी गाना हम नहीं चला। देखिए दोस्तों ये ओके हो गया। अब दोस्तों हम दूसरा आप लोग को सही करके दिखाते हैं, जो कि इसमें ऑडियो का प्रॉब्लम है, जो कि इन दोनों कार्ड में। और दोस्तों थोड़ा सा जूमिंग हम कम कर लेते हैं, क्योंकि जूमिंग की वजह से आप लोगों को थोड़ा सा दिक्कत होगी। अब दोस्तों क्या करना है हमें, अब किसी दूसरे कार्ड से, ये देखिए दोस्तों हम आप लोग को दिखाने की कोशिश करते हैं। ये जो है ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो ये रेजिस्टेंस, यहाँ पे एक रेजिस्टेंस, 2 रेजिस्टेंस लगेंगे। और अभी हम ये दूसरे कार्ड से निकाल कर और लगा कर आप लोग को दिखाते हैं। देखिए दोस्तों अब हम दूसरे कार्ड से निकालते हैं। ये देखिए यहाँ पर लगा हुआ है, ये हमारे पास डेड कार्ड पड़े हुए हैं, तो इससे हम निकाल कर इसको आसानी से इस तरीके से निकालना है। देखिए दोस्तों निकल गया। अब क्या करना है, देखिए दोस्तों इसमें मैंने एक लगा दिया है, और अब दूसरा लगाते हैं। देखिए दोस्तों दूसरा निकाल दिया। देखिए दोस्तों इसको आसानी से
देखिए दोस्तों, इसमें लग गया। अब हम इसको चलाकर आप लोग को दिखाते हैं। FM mode. देखिए दोस्तों, ये चल गया। और USB भी लगा कर दिखाते हैं। Play by USB drive. देखिए दोस्तों, ये भी लग गया। और अब हम दोस्तों, हमारे पास जो है ये, हाँ इसमें प्रॉब्लम था। इसमें ये दोनों मेरा हो गया। ये कार्ड इसमें से मैंने निकाला था, इसमें से, और ये दोनों हो गया दोस्तों। और इसको अब हमें सही करना है। इसमें भी हमें लगाना है वही रेजिस्टेंस जो कि, और हमें क्या करना है, इसमें से निकालना है जो मेरे पास दूसरा पड़ा हुआ है। देखिए दोस्तों, इस तरीके से आसानी से हमें निकालना है। देखिए दोस्तों, निकल गया। अब क्या करना है, मुझे यहाँ पर लगा देना है। दोस्तों, हल्का सा पेस्ट लगाना है क्योंकि एक तरफ, एक साइड पकड़ रखा है, इस तरफ नहीं पकड़ रखा है। इस तरीके से लगा देना है और इसको भी